कम किया ले सारे भरावां ने। ठीक हो यार भाई, सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर दो अपना चैनल। तो वीडियो एंड तक देखना, बस फाइट वाला सीन दिखाएंगे, मज़ा आएगा। Let's fight ओके together. I'm really sorry. Watch out. আমি স্বামীও প্রায় Watch out. Watch out. Este drama amor. Marked a location. यार, ये डिवाइस मेरा बहुत हल्का है ना, इस वजह से इतना lag हो रहा है। ये देखो मेरे सामने मारा बेचारे को, तेरी माँ की कुत्ते का बच्चा। इतना लैग हो रहा है ना, डिवाइस बहुत ख़राब है मेरा। मार छोड़े बैंक चोर। आपको करी देखो ये सारा डिवाइस का कसूर है, ये किसी और ने नोट कर दिया। अरे दिन में भैन दी सिरी किन्ने मारे ना। चल मेरा पुत्र छुट्टी कर वैसे तो मैं अकेले ही आया हुआ हूँ, ये मेरे टीममेट नहीं है। मैं रैंडम में आता हूँ अकेले, रैंडम आए हुए हैं ये तीनों बंदे। एक तो मर गया मेरा टीममेट। सोलो वर्सेस कार्ड इसलिए नहीं खेलता, मुझे डर लगता है ना। मर जा वो साला मरे नहीं तो ना मर गए। ये डिवाइस की वजह से सही से प्ले नहीं लगता मेरा, लैग बहुत कर रहा है। बात करो इसके चूतिए के छुट्टी। ये स्कोर तो ख़त्म हो गया, अभी जैसे ही फाइट वाला फिर सीन आएगा फिर चालू वीडियो लगाऊंगा। तू मार साले ने एम तो और मारी मुझे, वो सामने है पत्थर के पीछे। हाँ चल दर्शन करवा साले अपने, चल आ सामने।
तेरी मां का छोला लगी दे बचा बाप से बंगा नोट चंगा। थोड़ी नौकरी कर लेनी चाहिए ना यार। जो बंदा वीडियो देखे वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दे और लाइक भी ज़रूर करे यार। आप लोगों का प्यार चाहिए बस। एक बंदा रह गया शायद, हाँ एक ही बंदा रह गया, एक ही बंदा बचा है। जैसे वो नज़र आएगा ना फिर आपको दिखाऊंगा उससे फाइट। ये काम चेक करो तो लेटा हुआ था तो मेरे पास ही था। चिकन चिकन विनर विनर चिकन डिनर शहनशाह के साथ। थैंक यू ब्रो, लव यू सब भाइयों को, लव यू यार। सपोर्ट कर दो बस अपना ज़्यादा से ज़्यादा। फिर जिससे मैं डिवाइस भी अच्छा ले लूँगा, सिस्टम भी रख लूँगा वीडियो बनाने वाला। आई लव यू। ठीक है चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।